मुल्क भर के पेंशनर्स को अपने चैनल पर खुश आमदीद। आज का हमारा टॉपिक है मुल्क भर के पेंशनर्स मुतवज्जे हों। पेंशनर्स के हवाले से अहम 3 न्यूज़ अपडेट। खबर की मुकम्मल तफसीलात से आपको आगाह करते हैं। सुप्रीम कोर्ट का बड़ा फैसला, तलाक याफ्ता बेटी पेंशन की हकदार, शादी की हैसियत गैर मुतल्लका करार। सरकारी मुलाजिम की पेंशन कानूनी और आईनी हक, खैरात या बख्शिश नहीं, हक अहले खाना को मुंतकिल होता है और इसमें ताख़ीर करना जुर्म है। सिंध हुकूमत का 2022 का सर्कुलर गैर आईनी और इम्तियाजी करार देकर कालादम। जस्टिस आयशा मलिक का 10 दफात पर मुश्तमिल फैसला। आलमी मुआहदों पर दस्तखत के बावजूद पाकिस्तान 148 ममालिक में ख्वातीन की मसावात में सबसे आखिरी नंबर पर है, अफसोस का इजहार। सुप्रीम कोर्ट ने पेंशन के हवाले से एक तारीखी और अहम फैसला सुनाते हुए तलाक याफ्ता बेटी को पेंशन का हकदार करार दे दिया है। अदालत उज़्मा ने वाज़ेह किया है कि पेंशन बेटी को उसके हक की बुनियाद पर दी जाएगी और न कि उसकी शादी या तलाक की हैसियत पर। सुप्रीम कोर्ट की जस्टिस आयशा मलिक ने 10 दफात पर मुश्तमिल तहरीरी फैसला जारी किया है, जिसमें कहा गया है कि सरकारी मुलाजिम की पेंशन उसका कानूनी और आईनी हक है, खैरात या बख्शिश नहीं। अदालत ने यह भी कहा है कि पेंशन का हक अहले खाना को मुंतकिल होता है, इसमें ताख़ीर करना जुर्म के जुमरे में आता है। अदालत ने सिंध हुकूमत के 2022 के इस सर्कुलर को भी गैर आईनी और इम्तियाजी करार देकर कालादम करार दे दिया, जिसमें कहा गया था सिर्फ वही बेटी वालिद की पेंशन की हकदार होगी जो कि वालिद की वफात के वक्त तलाक याफ्ता हो। सुप्रीम कोर्ट ने इस मौके को मुस्तरद करते हुए करार दिया कि पेंशन का हक शादी की हैसियत पर नहीं बल्कि आईनी असूलों और माली ज़रूरियात की बुनियाद पर दिया जाना चाहिए। दरख्वास्त गुजार फातिमा, जो कि एक तलाक याफ्ता बेटी हैं, उन्होंने अपने वालिद की पेंशन बहाल करने की दरख्वास्त दी थी। सिंध हाई कोर्ट के लाड़काना बेंच ने उनके हक में फैसला सुनाया था, जिसके खिलाफ सिंध हुकूमत ने सुप्रीम कोर्ट में अपील दायर कर दी, जो कि अब मुस्तरद कर दी गई है। अदालत ने यह भी कहा कि ख्वातीन को सिर्फ इसलिए पेंशन से महरूम रखना कि वो शादीशुदा हैं, आइन की आर्टिकल 9 जिंदगी का हक, 14 बकार, 25 मसावात और 27 इम्तियाज से पाक मुलाजमत की खुली खिलाफ वर्जी है। सुप्रीम कोर्ट ने अफसोस का इजहार करते हुए कहा कि पाकिस्तान ने ख्वातीन की बराबरी से मुतल्लिक कई आलमी मुआहदों पर दस्तखत किए हैं, लेकिन इसके बावजूद मुल्क दुनिया के 148 ममालिक में ख्वातीन की मसावात में सबसे आखिरी नंबर पर है। ये थी मुल्क भर के पेंशनर्स के हवाले से अहम अपडेट जो कि आपके साथ शेयर की गई। वीडियो को लाइक और शेयर कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।